हेलो हाय। देखिए हम आपको फाइल कैप पे ले चलते हैं। ये हमारा फाइल कैप हो रहा है। फाइल कैप हो रहा है मेरा। फाइल कैप का सरिया बंध के रेडी हो गया है। ये हमारा जो टियर लिफ्ट है वर्टिकल बार वो हमारा रेडी हो रहा है। और रेडी होने के बाद कंक्रीट पोरिंग किया जाएगा, तो हम आपको वीडियो शेयर करेंगे उसका।